आगामी 24 घंटे उत्तर बंगोपसागर में सृष्टि हेबो घूर्णिबलय। यार प्रभाव रे 48 घंटे लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेबार संभावना रही। आसंता 24 तारिख राज्य में प्रबल वर्षा हो पारे। से भली 26 तारिख बेलू उत्तर बंगोपसागर में लघुचाप सृष्टि हेबार संभावना रही। यार प्रभाव रे अनेक स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो बोली पाणीपाग विभाग पक्षरु पूर्वानुमान करा जायछि। 26 एवं 27 तारिख जाए राज्य में विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा संभावना रही। कटक और नयागढ़ में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे। एही दुईटी जिला पई ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि। केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, जाजपुर, ढेंकानाल, अनुगुल, कंधमाल, गंजाम, भद्रक, बालेश्वर, मयूरभंज, केन्दुझर, खोर्धा और बौद्धरे प्रबल वर्षा हो पारे। से भली 25 तारिख में मयूरभंज, केन्दुझर और सुंदरगढ़ में प्रबल अति प्रबल वर्षार परिमाण बढ़िबो बोली आशंका करा जायछि। बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, जाजपुर, झारसुगुड़ा, संबलपुर, देवगढ़, बरगढ़, अनुगुल और ढेंकानाल में प्रबल वर्षा आशंका रही। से भली 27 तारिख में झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, बरगढ़, संबलपुर और केन्दुझर में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे। मयूरभंज, सोनपुर, बौद्ध, बलांगीर, कंधमाल, कलाहांडी, देवगढ़, अनुगुल, बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक और जाजपुर में प्रबल वर्षा हो पारे। 28 तारिख में किसी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। रिपोर्ट बिरजा न्यूज।